इस आदमी को जूते में करोड़ों के हीरे दिखते हैं। वो जूते वाला उस आदमी से कहता है, अरे साहब, आपके जूते खराब हो गए हैं, आप एक काम करिए, ये जूते मुझे बेच दीजिए। तभी वो आदमी कहता है, पिछले महीने ही मैंने इन्हें खरीदा था, अगर तुमसे ठीक नहीं हो रहा है तो वापस दो, मुझे मैं कहीं और से ठीक करवा लूंगा। तभी वो जूते वाला अपनी बातों में उस आदमी को उलझाकर वो हीरे चुरा लेता है। तभी वहाँ पर एक लड़का और लड़की आती है। वो लड़की कहती है, भैया, अपने जो हीरे अपनी जेब में छुपाए हैं वो हीरे नकली है और आपको ये आदमी बेवकूफ बना रहा है। ये सुनकर जूते वाला परेशान होता है। वो लड़की उस आदमी का वीडियो उस जूते वाले को दिखाती है। तब जाकर उस जूते वाले को उन दोनों पर भरोसा आता है। दरअसल ये आदमी गरीब लोगों को बेवकूफ बनाकर उनसे पैसे चुराता था। दोस्तों, अपने फोन का नाम कमेंट में जरूर बताना।